थैंक यू का भी सफर ले थोड़ा पीछे आइएगा पीछे आ जाओ थोड़ा पीछे आ जाओ पीछे आओ फोटो के लिए ये भी तो यहाँ पे अरे रुक एक सेकंड व्हाइट लाइट कौन मारा अरे थोड़ा पीछे लेना कैमरा मैम लुक हियर हां मैम फुल लेफ्ट लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड कैमरा पीछे करना है थैंक यू मैम मैम वेट रिटन बाय अमिता परशुराम जिनको जगह नहीं मिल रही है पर वो कहां पे भी फिट होती है उनकी पोएट्री भी बहुत खूबसूरत है सो वेलकम हरी जी ये बार पहली बार ऐसा है कि दो और दो हरी इसमें जुड़ चुके हैं और वो है अक्षय अक्षय का काम हम सब ने सुना हुआ है एंड देन देयर इज अनदर नाउ एंड इफ आई एम नॉट मिस्टेकन यू आर वेरी हैप्पी एंड यू कोटेड सेइंग दैट हरी जी के गाने में मुझे फीचर करने को मिला दैट वाज वन ऑफ द बेस्ट of experiences yeah. so great welcome all of you thank you media you have come mujhe yahan pe bahut khushi hai ki times music is associated with this and for this attention hai aur hum log pata nahi kitne saal ho gaye sath mein kar rahe hain yes we have done some wonderful work with shreya ghoshal's hamnashin that was the ghazal album when we started working together aur uske baad humne kafi sare launches kiye so that media can come and people like you who love good music can come and see the video for the first time this is a preview for you and after that it will be available on YouTube and to get associated with legends like you also I will be I'm blessed to be part of this thank you and I have called my friends from Dubai they are again music lovers they want to join the industry do some beautiful music with Saim and others one is Amandeep Singh and one is Ahuja ji I would love thank to thank you I will call you on stage later down and they have supported every time and we as a my company name is Third Rock and music factory we make some lovely music recently aapko shayari ke bare mein itna kuch aata bhi hai mohabbat bhi hai aapko it's a dream come true for me to have a ghazal written by me and sung by Hariji who does the maximum justice that can be done to the words alfaz ko ki numaindagi kaise ho suron mein aaj ke daur mein bahut kam log jante hain and I feel very blessed I want to thank everyone here these boys have worked so hard I can't tell you how happy I feel about the passion that runs in this Hariharan family and each one has done their job so beautifully I've had a lovely experience with Times Music earlier we made a shaad in 2011 and Rekha ji sang three ghazals in that with another Sudhir ghazal singer Sandeepa Dhar and so I think this journey has been in the field of ghazals very rewarding I would say kyunki ghazalon se mohabbat karne wali tadad kam nahi honi chahiye kabhi bhi aur jab tak aap log hain aisa hoga bhi nahi मैं शुक्रिया करना चाहूँगी मेरे बड़े अजीज़ दोस्त वीपी गुप्ता जी का और कृष्णा जी का ये जब हमारे साथ जुड़े और इस प्रोडक्शन में इनकी कंट्रीब्यूशन ना होती तो शायद हम पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट ना कर पाते इन्होंने बहुत बार साथ दिया थैंक यू वीर जी थैंक यू वेरी मच आई विल कम बैक टू यू थैंक यू अमिता आप चार लाइनें तो सुना दीजिए अभी इतना अच्छा लिखा है आपने नहीं नहीं बहुत अच्छा है सेंटर सेंटर प्लीज इसी इसी गजल के दो तीन अशार जो मेरे दिल के बहुत करीब है क्योंकि और इसकी कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है हरी जी की शाम थी दिल्ली में बज़्म के नाम से जो एक शाम में ऑर्गेनाइज करती हूँ गज़लों के लिए तो हम एयरपोर्ट से इनको लेकर आए और इनके रूम में बैठे थे इनका एक दोस्त था मैं मेरे हस्बैंड हम चार लोग थे
अच्छा अच्छी कैफियत थी किसी वजह से, होती है ना शाम को, तो हरी जी ने कहा कि अच्छा आपने कोई फेवरेट गज़ल लिखो। वहाँ नैपकिन पड़ा था, पेपर नैपकिन मैंने लिया, ये मेरी बहुत ही अपनी पसंदीदा गज़ल थी, तो उसके दो तीन शेर मैंने वहाँ लिखे पेपर नैपकिन पर। और कैन यू रीड दोस? जी उसी वही सुनाऊंगी। और वहाँ ऑन द स्पॉट फिल्मबदी इन्होंने उसकी धुन बनाई और बस गाने लगे। तो ये बड़ा ही बहुत ही हसीन मंजर था उसी गज़ल के कुछ दो तीन शेर। इजाज़त। शिद्दत शौक के अफसाने तो हो जाते हैं, शिद्दत शौक के अफसाने तो हो जाते हैं, फिर न जाने वही आशिक कहाँ खो जाते हैं। हम तो पाबंदे वफा पहले भी थे आज भी है, हम तो पाबंदे वफा पहले भी थे आज भी हैं, आप ही फासले ले आए तो लोग जाते हैं। बहुत अच्छा, बहुत। आई थिंक मैं बहुत लकी हूँ कि मेरी शुरुआत ऑफ म्यूज़िक वीडियोज़ हरिहरन जी के यू नो गाने के साथ हो रही है, और आई कुडंट हैव आस्क फॉर बेटर। आई थिंक बहुत ही खूबसूरत गाना है और यू नो डेप्थ है गाने में। आजकल के यू नो सॉन्ग्स मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड रहती हूँ क्योंकि कुछ भी हो रहा है आजकल के म्यूज़िक वीडियोज़ में ना, रैंडम चीज़ें हो रही हैं, बट इसमें एक प्रॉपर स्टोरी थी, करने के लिए था एज एन एक्टर ऑल्सो, एंड आई एम सो हैप्पी। क्योंकि जब मैंने पहली बार गाना सुना था, मैं टू बी ऑनेस्ट मैं गज़लों के बारे में ज़्यादा कुछ जानती नहीं, लेकिन बहुत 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 अच्छा लगा था जब मैं पहली बार गाना सुना था। एंड देन ऑफ कोर्स टू बी फीचर्ड इन अ सॉन्ग ऑफ हरिहरन जी, जिनकी मैं बचपन से बहुत बड़ी फ़ैन रही हूँ, आई एम वेरी वेरी ऑनर्ड एंड हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ। वेल आई हैव नोन करण, हिज सन, एंड करण रैंडमली कॉल्ड मी वन डे एंड यू नो ही सेड कि यू नो दे आर डूइंग अ म्यूज़िक वीडियो on Hariji single, and he said, you know, main tumhe gana bhej raha hu, you see if you want to, you know, we would really like you to be part of it, but you see if you want to be part of it. I said cool. I said, you know, if it's a Hariharan song, I don't even need to listen to the song, because sabko pata hai ki Hariji kitna, you know, kitna acha gaate hain, and I told him I don't need to listen to the song, I'm on, and that's how I you know was part of it. बहुत ही सैड न्यूज़ आई है। फर्स्टली आई थिंक हमें बैक टू बैक इरफान यू नो की भी न्यूज़ आई और सोनाली बिंद्रे की भी न्यूज़ आई। आई एम वेरी अपसेट एंड सैड। आई होप शी रिकवर्स वेरी वेरी फास्ट, और ऑफकोर्स यू नो अगेन आई हैव ग्रोन अप वॉचिंग हर एंड आई एम अ ह्यूज फैन, एंड शी इज़ बीन अ फैंटास्टिक एक्ट्रेस एंड अ ह्यूमन बींग, आई हैव नोन हर। I hope her, you know, she gets well really really soon. And अभी मैंने उनका latest एक you know video देखा जब उन्होंने अपने बाल काट दिए हैं। I think you know she's fighting with full spirit and you know just shows you know what a strong person she is, and I think that's like a life lesson for a lot of people out there. Thank you. ये बैठी हैं उनकी शागिर्दा, तो वहाँ जब मैंने ये गजल सुनाई इसमें एक शेर पर जब उनके मुँह से मुकर्रर निकला तो मेरी जिंदगी बन गई। वो चाहेंगे वो क्या है, और वो मैंने टोटली मधु जी के नाम कर दिया है। शेर पेश करती हूँ। दर्द जब जब्त की हर हद से गुजर जाता है। विशाल जी इस वक्त आपकी नजर है। दर्द जब जब्त की हर हद से गुजर जाता है, ख्वाब तन्हाई की आगोश में सो जाता है। थैंक यू अमिता, यू स्टे हियर। शायरी तो बन गई है, अभी कंपोज भी हुआ था थोड़ा बहुत पेपर नैपकिन पे पढ़ते पढ़ते, तो उसके बाद कि ये जो प्रोसेस है हरी जी म्यूज़िक और गाने की, ये कैसे रही? क्योंकि आज की ये शाम का शाम हरिहरन्स के नाम इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि बाद में दो और टैलेंटेड हरिहरन्स भी हमें ज्वाइन होंगे स्टेज पर। कैन आई कॉल यू हरी जी? द
the very big singer and legend Hariji on stage. Namaskar. Afsaane. अमिताभ जी ने मुझे जिस दिन हमने कंपोज़ किया तो हम कहने लगे अभी क्या करें, इसको कंपोज़ तो हो गया है तो हम कहें कि एक सिंगल बनाते हैं और इसे रिलीज़ करते हैं। एक साल पहले कहा था मगर हो गया जी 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 बिल्कुल। ये कहूँगा कि मैं इसमें प्यार का इजहार है, हर पहलू प्यार का जो हर शेर में, तो उसी तरीके से हमने इसे कंपोज़ किया है और गाया भी है, कोशिश किया है और बस आपको अच्छा लगे, लोगों को अच्छा लगे, आप सभी को अच्छा लगे। इसका वीडियो भी बहुत अच्छा बन गया है और हमारे वीडियो के डायरेक्टर भी यहाँ हैं, अतीत और मुझे तो बहुत अच्छा लगा और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आपको अच्छा लगा। यूनिवर्सिटी एंड वी आर सो प्राउड एंड रिस्पेक्ट यू फॉर दैट। अक्षय, म्यूजिक प्रोडक्शन और ये, इसको आपने कुछ अलग ढंग से गजल को पेश किया है, क्या आपको ऐसे लगता है म्यूजिकली? हाँ, जब डैड ने कंपोज किया था गाना तो जब मैंने मेलोडी सुना था तो मुझे एक बहुत एम्बियंट सा अरेंजमेंट दिमाग में आया, मतलब इट समटाइम्स जस्ट प्लेज इन योर हेड एंड सो आई वेंट विद दैट आइडिया। वो आइडिया के साथ मैंने काम शुरू किया और फिर लेयरिंग में बिल्ड होते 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 इतना अच्छा ब्लेंड मिला है मुझे और टू वर्क विद डैड्स वॉइस इज वेरी इजी बिकॉज एवरीथिंग इज ऑलरेडी टेक्निकली आपको कुछ EQ करने का जरूरत नहीं फिर पापा का वॉइस तो दैट इज अ बिग एडवांटेज सो यू कैन फोकस योर हमारा फुल एनर्जी ऑन जस्ट द अरेंजमेंट एंड थोड़ा कंटेम्प्रेरी स्टाइल में पेशकश किए हैं हम लोग ने ये गजल की और ब्लेंड डैड का वॉइस के साथ मेरे हिसाब से बहुत अच्छा आया है तो आई होप ऑल ऑफ यू गाइस लाइक इट एंड इट इज़ नॉट अ कन्वेंशनल वे टू अरेंज अ गजल। डेफिनेटली थैंक यू सो मच अक्षय फॉर दिस वंडरफुल गिफ्ट टू अस। थैंक यू। एंड आई वन क्वेश्चन, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? यू मस्ट हैव वर्कड विद हिम और यू मस्ट हैव हर्ड हिम डूइंग द रियाज, बट यू नो वर्किंग ऑन अ सॉन्ग इज अ डिफरेंट एक्सपीरियंस मेनी टाइम्स यू नो एंड विद अ फादर एंड हु आल्सो इज सच अ ग्रेट सिंगर एज यू सेड दैट यू नो कुछ करने की जरूरत ही नहीं होती है, पूरा आ जाता है। सो समटाइम्स व्हेन आई हैव जब मेरे कुछ नए आइडियाज होते हैं म्यूजिक के तो थोड़ा मैं नर्वस हो जाता हूँ डैड के साथ, बट वो पहले पहले होता था, अभी तो एकदम वी वर्क वेरी वेरी योर पैल्स बिकॉज़ नो इट्स नॉट दैट, इट्स बिकॉज़ आई कैन सी दैट ही नोज ही लाइक्स माय वर्क सो दैट गिव्स मुझे बहुत कॉन्फिडेंस आ जाता है उसमें कि इफ ही इज लाइकिंग इट तो इट्स इजियर फॉर मी टू शेयर माय आइडियाज। अरे oh that's great, thank you very much. Thank you. Can I call Karan here now because now there is the other one. जब गाना तैयार भी हो जाता है उसे इमोट भी करना है, उन लोगों तक पहुँचाने भी है वो इमोशंस एंड मेनी टाइम्स द वीडियो इन टूडेज टाइम यूट्यूब के ज़माने में दैट बिकम्स द ड्राइवर फॉर द सॉन्ग ऑल्सो समटाइम्स यू नो। तो आप एक्टिंग कहाँ से, मतलब अभी मुझे पता चला कि इन्होंने फिल्म भी की है तो आई वॉज लाइक आई नेवर न्यू अबाउट टू बी वेरी तो ये एक्टिंग था पहले म्यूजिक था आपके अंदर, ये मुझे पता है कि यू यूज्ड टू सिंग आल्सो विद दैट इन हिज शोज, तो ये एक्टिंग का कीड़ा ही होता है मैं कहूँ, तो ये कैसे आपको पता? आई वाज 4 इयर्स ओल्ड और पापा के साथ मैंने एक म्यूजिक वीडियो किया था, हां जी, तब से ही तो पहला फ्लेवर था कि अच्छा ये भी ऐसा कुछ होता है, व्हाट इज इट लाइक टू बी ऑन सेट, और इतना मजा आया फिर तब से मुझे एक्टर बनना है। दैट्स वंडरफुल, सो आवर बेस्ट विशेस टू यू फॉर योर करियर इन एक्टिंग और मैं संदीपा को अभी स्टेज पर बुलाना चाहूंगी, ये स्टेज मतलब ये एक साथ बात कर रहे हैं, इट्स अ कन्वर्सेशन, सो या संदीपा योर एक्सपीरियंस अबाउट दिस। वेलकम।
Well, I think it was an amazing experience. I think for me it's a dream come true because I've, you know, grown up, you know, listening to Hariji. And I didn't really think that I would get an opportunity to work with him. And it's my first music video. And I think to begin the journey into music videos with the Hariji song, I think I'm very, very blessed to be, you know, to be in his video and to even feature with him. Yeah. I think it was an amazing experience and I'm very, very lucky to be amidst all these people today. Oh, great. Rishan ji, ye sab cheeze ho jati hai, par agar financially kisi ka haath milta hai, company marketing ke liye baad mein join hui, lekin there was a person who really worked with us and Ved ji, can I call you to say few words? Aap Delhi se aaye hain, bahut bahut aapka shukriya aane ke liye. Thank you. Are you sitting down? Thank you. I'm new to this. I have not done anything of such any sequence, I think so, but he's a great friend and I love his music. I'm in love with music, particularly Ghazals. And so it was a chance that I just was hanging around, that's all. Oh, thank you so much. That hanging around was, you know, so, so important for this song. I hanged around a little, that's why I didn't do it. A little anything. More. Thank you very much, Vedji. We all can just have a look at the video and then we all hear the song and call. Can you switch off the lights and can we start? पर अभी ये अक्षय और आई थिंक करण का दिन है ये बहुत खूबसूरत और इतना अच्छा स्क्रीन प्रेजेंस इनका दिन है इसलिए मैं नर्वस हूँ और बहुत ही अच्छा प्रोग्राम किया है इतना खूबसूरत प्रोग्राम किया और तुम्हारा स्क्रीन प्रेजेंस कितना खूबसूरत है संदीपा आप और बहुत अच्छा डायरेक्ट किया है आई कुड फील यू इट्स सो ब्यूटीफुल तो बहुत बहुत एक्चुअली आई एम फीलिंग वेरी ऑनर्ड टू बी हियर फॉर टू रीजंस एक तो ये कि टू यू नो अक्षय और करण को मैं बहुत बचपन से जब बिल्कुल छोटे से तब से देख रहा हूँ और हरी भाई यू नो एक फैमिली लाइक यू नो आई थिंक फॉर अ फादर टू वर्क विद हिज सन्स आई मीन इट्स अ ग्रेट प्राइड एंड व्हाट अ ब्यूटीफुल वर्क और दूसरा एक मैं हरी भाई का इतना बड़ा फैन हूँ कि मैं जब बॉम्बे आया था 90 में दिल्ली से तो मेरी विश लिस्ट में जो नाम थे उसमें हरी भाई सबसे ऊपर थे और मैं उस वक्त CBS में का CBS रिकॉर्डिंग कंपनी हुआ करती थी जो बाद में पैन म्यूजिक हुई तो एक जब आशा जी के साथ आपका जो आया था जी हाँ तो वो मैं उस वक्त CBS में काम करता था CBS से आया था और मुझे पता चला कि वो स्टॉक जो है वो बॉम्बे से आ गया है पर हमारे ऑफिस में नहीं आया था तो आसिफ अली रोड पर उसका वेयर हाउस हुआ करता था गोडाउन हुआ करता था तो मैं अपने पचकुइयाँ रोड के ऑफिस से उस वेयर हाउस में शराब को गया खुलाया और मैंने आपका कैसेट लेकर सुना मैं आपका इतना बड़ा फ़ैन था और मतलब बहुत जितना भी बोला जाए आपके गाने के लिए कम है और फिर दादा के घर में आपके एटिक के ऊपर आके मैं आपसे आपने मुझे इतना सपोर्ट किया मेरे जब मैं अपना कैरियर शुरू कर रहा था तो मुझे हरी भाई ने बहुत बहुत सपोर्ट किया और इनफैक्ट मुझे एक और वाक्या याद है कि एक बार मेरा करियर जब म्यूज़िक में काफ़ी डाउन जा रहा था तो हरी भाई ने स्पेशली एक मीटिंग बुलाई घर पे कि ये मीडिया जो इतना ख़राब लिख रहा है तुम्हारे लिए वी मस्ट कॉल सम पीपल एंड वी मस्ट राइट सो ही वाज सो कंसर्न अबाउट मी एंड इट्स हिज ग्रेटनेस एंड ही इज़ अ ग्रेट सिंगर दैट वी ऑल नो बट ही इज़ अ ग्रेटर ह्यूमन बींग दैट आई हैव ऑलवेज नोन एंड आपके गाने में तो निखार आता ही जा रहा है तो बहुत बहुत ही खूबसूरत एंड थैंक यू आपने किया इसको और टाइम्स म्यूजिक ने किया एंड वेजी आप सबसे बड़ा शुक्रिया आपका ये सिंगल्स को आप डबल्स में कन्वर्ट कीजिए प्लीज़ जल्दी बहुत बहुत थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी थैंक यू नाउ
we can do the launch. Ved ji, can I call you on stage, please? Aman ji, aap aaye hain, aap aaiye stage par. बहुत बड़ा बढ़िया दिन है, बहुत बढ़िया दिन है, क्योंकि मैं सारे हरिहरन इसमें शामिल है, मेरे दोनों बेटे, और बस दुआ करता हूँ कि लोगों को अच्छा लगे, ये उम्मीद करता हूँ कि मुझे अच्छा लगे। खुशाल जी, रेखा जी भी गजल को किसी ना किसी तरह से प्रमोट मतलब आगे बढ़ा रही हैं, आप भी मतलब एक तो पर्सनल रिलेशन है ही, साथ में गजल को भी प्रचार प्रसार में विश्वास रखते हैं। हम एक ही ग्रुप के मेंबर्स हैं। बिल्कुल, आई थिंक गजल की जो फॉर्म है वो इतनी कमाल की फॉर्म है कि वो कभी मर नहीं सकती है, गजल हमेशा ज़िंदा रहेगी, और हम लोग तो मीडियम बन जाते हैं उसमें, हम आके गुजर जाते हैं उससे, तो गजल तो रहेगी और है और रहेगी। विशाल जी, आपने बहुत अच्छी बात कही अंदर इवेंट पर, जब आपका करियर थोड़ा सा डाउन चल रहा था, हरिहरन जी ने आपको सपोर्ट किया, तो उसके बारे में कुछ अगर आप डिटेल बताएं कैसे? वो पर्सनल वो नहीं, वो क्या देखिए, आज मैं जिस पोजीशन में हूँ उसमें कोई सपोर्ट करे तो ठीक है, वो सब कोई उसकी बात नहीं, उस वक्त जब मैं कुछ नहीं था तो जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया तो मुझे उसमें उनकी सेल्फलेसनेस और जो लव दिखाई देता है तो वो मैंने वही शेयर किया, और वही आई थिंक वही उनके गाने में जो जो खून है वो जो उन्हीं बातों का। सर, आप लोगों से विनती है, आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है कि आप लोग सामने देखें सब, क्योंकि कैमरा तो आप सामने खा के पूछो ना सर, माइक अच्छा अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है ठीक है, आप अंडरस्टैंडिंग है सर। ओके, हरिहरन जी मेरे कलीग कुछ पूछ रहे थे आपसे। हाँ जी, कुछ पल याद आते हैं विशाल जी के साथ जब पहली बार आप मिले थे इनसे? हाँ, बहुत साल पहले हम एक रिकॉर्डिंग मिले थे, राइट? जी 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 जी, इन्होंने इनका गाना था, तब से मैं इनका फ़ैन, और इनके गाने में सुकून है, और खुद गाते हैं, तो जब एक कंपोज़र गाता है तो उस सीखना बहुत आसान हो जाता है, सहूलियत हो जाती है हमारे लिए, तो तब से हमारे एक दोस्ती, एक एसोसिएशन, साथ में काम करना बहुत अच्छा लगा मुझे। सर, अब आपके पास दो सवाल एक साथ आएंगे, पहला सवाल सर, इनके बेटे ने भी इसमें एक्ट किया, उसके बारे में आप कुछ बताना चाहेंगे? हाँ, करण एक तो बहुत ही सिंसियर इंसान है, और उसने ऐसी एक्टिंग नहीं कि मैं हरिहरन का बेटा हूँ तो मैं जाके एक्ट कर सकता हूँ, वो LA में गया और उसने LA में जाके एक्टिंग को बाकायदा पढ़ा, और एक्टिंग क्योंकि नहीं तो हमें क्या लगता है कि डॉक्टर बनने के लिए जैसे मेडिकल कॉलेज में जाना ज़रूरी है, एक्टिंग के लिए कोई जाना ज़रूरी नहीं कि आप एक्टिंग बस उठे और आप एक्टिंग कर सकते हो, पर एक्टिंग एक क्राफ्ट है जो कि उसने जाके सीखी, और तो आई थिंक ये भी कहीं फैमिली की रूट से ही आता है कि जहाँ पे आपको गाना सीखना है, कोई भी आपको विधा सीखनी है, कोई क्राफ्ट सीखनी है, तो उसको बिल्कुल बाकायदा सीखा जाए, तो उसने करण ने LA में जाके स्कूल में वो वहाँ पर एक्टिंग सीखी जो कि अब पर्दे पे विजिबल है, उसके छोटे छोटे एक्सप्रेशन में, और वो बड़ी सटल चीज़ होती है एक्टिंग में क्योंकि पकड़ने वाली नहीं, तो कैमरा तो हर छोटी छोटी सी चीज़ पकड़ लेता है,
तो आई एम वेरी हैप्पी. उसका स्क्रीन प्रेजेंस ही बहुत खूबसूरत है और उसकी एक सेंसिबिलिटी और एक सेंसिटिविटी जो उसके अंदर दिख रही है. विशाल जी काफ़ी नहीं एक एक मैंने दो साल इनका पहले रख दिया. विशाल जी काफ़ी समय से हम लोग दुआएं वगैरह भी दे रहे हैं. कुछ हमें बताएं इरफान जी कैसे हैं सर, कुछ थोड़ा बहुत आपसे कोई संपर्क हो हमें कुछ तो बताएं. इरफान टच में रहते हैं मेरे, मेरी उनसे बात होती रहती है. इरफान रिकवर कर रहे हैं एंड हम सब लोग दुआएं कर रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि वो जल्दी वापस आएंगे और फिल्मों में दोबारा काम शुरू करेंगे. और उनसे बातचीत होती रहती है. वो आजकल गाना गाते हैं और उस पर व्हाट्सएप पे गाना रिकॉर्ड करके भी भेजते हैं. क्रिकेट लोरी भी गाते हैं और वो क्रिकेट तो देखते ही हैं वहाँ से. कौन सी लोरी मैंने उन्होंने बताया कि जैसा अगर आप नहीं वैसे तो नहीं बताऊँ. दीपिका के साथ में भी जो फिल्म थी ये पूछ रही थी. पूछी सर तो ये दीपिका और इरफान की फिल्म कब तक शेड्यूल की जाएगी, आपने रीशेड्यूल किया होगा? जैसे इरफान वापस आ जाएंगे ठीक होके वैसे ही हम इस फिल्म को रोल करेंगे. सर आप हमें बताएंगे ना ट्वीट करके कब आ रहे हैं? बिल्कुल जी. जी हाँ प्रियंका के साथ मुझे काम करना है. आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्क विद. गवर्नमेंट गवर्नमेंट क्या कि क्रिएटिव लिबर्टी रही ही नहीं है और गवर्नमेंट पे अगर कुछ बात करें डायरेक्टली इनडायरेक्टली तो आपके अटैक होता है? आई थिंक ये तो पहले से ही, अगर आप सेंसरशिप की बात कर रहे हैं या किसी चीज़ की बात कर रहे हैं, क्या हो रहा है सीक्रेट गेम्स? अली खान जी ने ऐसा कहा है कि भाई अगर गवर्नमेंट के खिलाफ अगर कुछ करते हैं सर, या बोलते हैं कहते हैं या क्रिएटिव किसी भी तरह से होते हैं, तो एक तरह से आपके ऊपर खुद के ऊपर अटैक भी हो सकता है, लाइक विच कैन बी फेटल ऑल्सो. सैफ ने सीरियल में बोला या सीरियल के बाहर की बात? सेंसिटिव हो गया जो ट्रांसलेशन था उसमें तो जब हिंदी लैंग्वेज में था जिसको लेकर कांग्रेस ने उनके ऊपर केस किया था और बहुत सारी चीज़ें हुई थी जिसको लेकर उन्होंने कहा था कि ये सारी चीज़ें हैं आपको ये नहीं बोलना चाहिए. और नहीं पर वो सैफ थोड़ी बोल रहे हैं, वो तो पीछे से राइटर्स और डायरेक्टर्स बोल रहे हैं ना. सैफ का उसमें क्या नहीं, पर उसके बाद जो मीडिया से बात पे आती है तब उन्होंने ऐसा कहा कि भाई अगर आप सरकार के खिलाफ कुछ करते हैं कहते हैं कुछ भी करते हैं तो आपको जानलेवा अटैक भी हो सकता है, आप पर किसी भी तरह से कुछ हो सकता है, ऐसा होने का मतलब वो सैफ का पर्सनल नजरिया है. उसमें मैं क्या कह सकता हूँ? मुझे कहाँ मुझे किसने रोका? सेंसरशिप और गैर सेंसरशिप वही मैं अभी जाएगी मेरी फिल्म सेंसर में. अदरवाइज तो मेरी हैदर फिल्म रिलीज हुई है कश्मीर के टॉपिक पे, मुझे दो नेशनल अवार्ड मिले हैं और मेरे ऊपर आई डोंट हैव द राइट टू से नहीं. कहाँ पे सबसे ज़्यादा डर तो मुझे आपसे लगता है. अभी हो गया ना, देखिए यहाँ पे हम इस गाने की बात कर लीजिए. मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि उसमें दो नई लड़कियाँ हैं, सुनील ग्रोवर हैं और आई फील वेरी लिबरेटेड कि मैं नॉन स्टार एटमोसफेयर में काम किया बहुत दिनों बाद, तो मुझे बहुत मज़ा आया. चूड़ियाँ से ना पटाखा क्यों रखा? चूड़ियाँ से पटाखा इसलिए रखा बिकॉज उसका नाम चूड़ियाँ नहीं छुरियाँ था, सब उसे चूड़ियाँ बोलते थे तो मैंने उसका नाम बदल के पटाखा किया. चल अपनी बाइट बाकी.